أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, Assalamu alaikum. Today we are going to discuss the narrative style of Tahir al-Naqvi, having a very short and brief analysis of some of the stories included in this collection, that is Attar of Roses. بیٹے یہ امتحانی لحاظ سے سب سے اہم ترین سوال ہے. اس میں کوشش کی گئی ہے کہ آپ کی اس کلیکشن جو آپ نے دیکھ رہی ہے اتر آف روزز, اس کلیکشن کی جو ہے وہ اوور آل جو ہے وہ ایک ویو اور طاہر النقوی کا جو رائٹنگ سٹائل ہے, نریٹو سٹائل جو ہے کہانیاں بیان کرنے کا, اس کا جو ہے وہ ایک تنقیدی جائزہ جو ہے انتہائی مختصر انداز میں پیش کیا جائے. یہ عین امتحانی سوال ہے بیٹے, اس کو ذرا دھیان سے لکھ کے اپنی ہینڈ رائٹنگ میں کنورٹ کیجئے, مین پوائنٹس لے لیجئے گا. لینتھی ہے یقیناً. آئیے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس, انٹروڈکشن ٹو دا کوسچن. دا اتھر آف اتر آف روزز, Tahir al-Naqvi, is an acclaimed fiction writer, translator and professor who considers herself to be a feminist. She has skillfully examined the lives of Pakistani women on both sides of the world, weaving personal stories from Pakistan intricately with the immigrant experience, rather amalgamating it with the immigrant experience. Reflecting her concerns, most of her characters are socially and politically conscious people who are confronted with important but mundane everyday issues, marriages, confrontations, small matters of family life. Tahir al-Naqvi's work is generically labeled as South Asian fiction. اکثر اس کے کام کو جو ہے بیٹے جنرا کے اعتبار سے جو ہے وہ ساؤتھ ایشین فکشن میں شمار کیا جاتا ہے, اگرچہ وہ جو ہے وہ کہتی ہے شی مینٹینز دیٹ شی آلویز رائٹس پیورلی فرام اے پاکستانی پوائنٹ آف ویو. تو یہ بھی آپ کو پتہ ہے, یہ ایکسپیٹریوٹ پرویزر ہیں, یہ بھی چلی گئی تھی ملک سے. تو یہ جو ایکسپیٹریوٹ رائٹرز ہیں, یہ اکثر جو ہے یہ آپ کو زیادہ تر جو ہے نا دیکھیں, یہ بڑا دلچسپ ہے, آپ کے سلیبی میں جتنے بھی آلموسٹ رہیے یہ پاکستانی لٹریچر, انگلش لٹریچر کے لوگ ہیں سوائے اقبال کے, اور جو ٹرانسلیشن میں ہے آپ کی, یہ سارے جو ہیں وہ آپ کو وہ ایکسپیٹریاٹس سے سابقہ پڑا ہوا ہے, جنہیں ہم ڈایاسپورک رائٹرز بھی کہتے ہیں. تو یہ لوگ جو ہیں وہاں بیٹھ کر غیر ملکوں میں پاکستانی کلچر کے جو ہے وہ بقیے ادھیڑتے ہیں, اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم عین پاکستانی ہیں ابھی بھی, حالانکہ یہ ایک ہوچ پوچ تھنگ بن چکے ہوتے ہیں 30-40 سال وہاں غیر ملک میں زندگی گزارنا, اور وہ 10-15 برس کا ابتدائی دور جو ہے وہ انہوں نے پاکستان میں کسی طرح سے وہ برتھ کے لحاظ سے یا کسی اور طریقے سے گزارا ہوتا ہے. تو ان میں سے اکثر جو ہے نا ان کی گرومنگ بھی وہ غیر ملکوں میں ہوئی ہوئی ہے, تو دے آر دیم سیلوز ویری ہاچ پاچ آف کلچرس, بٹ اسٹل دے دیز پیپل کلیم ٹو بی ریپریزنٹیو آف دا پاکستانی پیپل کلچر سویلائزیشن, آل دو دے ڈونٹ نو دا ریئل اسپرٹ آف آر کلچر ایٹ آل, سم آف دیم ہیو گاٹ دا ٹرو اسپرٹ. طاہر النقوی ہیز گاٹ سم گرپ on family matters. She has read Urdu stories. تو بہت سی اردو کی کہانیوں کا جو ہے یہ ترجمہ بھی کیا ہے اس کا تو ان رائٹر نے, تو اس لیے یہ ذرا واقف ہے زیادہ زیادہ, لیکن وہ مشاہدہ جسے کہتے ہیں نا ذاتی مشاہدہ بیٹے, دیٹ از مسنگ, پرسنل ایکسپیرئنس از ناٹ دیئر, دیئر فور دیر از نو ڈیپتھ ان دا اسٹوریز ٹو بی ریڈ ہیئر ان دس کلیکشن. وہ گہرائی نہیں ہے سوائے وہ والی, وہ جو کہانی ہے اس کی ٹائٹل سٹوری ود نیم سیک اتر آف روزز, وہ جو ہے سوائے اس کہانی کے کہیں آپ کو وہ کوئی اتنی گرپنگ یا ایک وہ
इलेक्शन ईयर वाली कहानी है, आगे उसका जिक्र आएगा। ये दो कहानियाँ ऐसी हैं जो ग्रिपिंग हैं काफ़ी, उसकी भी वजह इसका नरेटिव स्टाइल है खतून का, अच्छी नरेशन के साथ कहानी बयान करने का फन बहरहाल इसे आता है। शी नोज़ हाउ टू राइट ए गुड स्टोरी, हाउ टू कनकॉक्ट रादर ए गुड स्टोरी। इट हैज़ अ गुड बिगनिंग, मिडल एंड एन एंड एज वेल। तो इसे ये एज है कि इसका राइटिंग स्टाइल और नरेटिव स्टाइल जो है वो बहुत अच्छे हैं बहसीत राइटर, लिहाजा एक्सप्रेसिव राइटर के तौर पर जानी जाती है। डियर स्टूडेंट्स, द फर्स्ट थिंग दैट अट्रैक्ट्स अस एज क्रिटिक्स एंड रीडर्स ऑफ ताहिरा नकवीज राइटिंग्स इन फिक्शन, वी कम अक्रॉस अ पिक्चर ऑफ पाकिस्तानी सोसाइटी, दैट इज द पाकिस्तानी सोसाइटी ऑन द होल, स्पेशली द फैमिली लाइफ, द मैरिजेज एक्सेट्रा। दीज टेल्स विच आर इंक्लूडेड इन दिस कलेक्शन ऑफ पाकिस्तानी सोसाइटी प्रोवाइड एन इंसाइट इन टू फैमिली रिलेशनशिप्स। ये हम पहले हिस्से में ये बातें डिस्कस कर चुके हैं, मैरिजेज, राइट्स ऑफ पैसेज, सोशाइटल रोल्स एंड द इम्पैक्ट ऑफ पोलिटिकल चेंज ऑल अराउंड दीज करेक्टर्स। रीडिंग द स्टोरीज फ्राम ताहिरा नकवीज शार्ट स्टोरी कलेक्शन इतर ऑफ रोजेज इज अ साइकोलॉजिकल टूर टू द जेंटलर टाइम्स, जब अच्छे वक्त होते थे भाई, पाकिस्तानी सोसाइटी बिगिनिंग में थी, 50-60 की दहाई का दौर, वैन पीपल वर असाइंड टू ए डिस्टिंक्ट पोजिशन इन द वर्ल्ड एंड दे कैरीड आउट द ड्यूटीज ऑफ दैट पोजिशन विद डिग्निटी विदाउट मच ग्रम्बलिंग। इट इज़ द पोर्ट्रेट ऑफ द सोसाइटी एज इट एग्जिस्ट, इसमें कोई उसने एग्जैजोरेट नहीं किया है, जो कुछ है नज़र आ रहा है उसको पेश करती चली जाती है। द सीड्स ऑफ प्रोग्रेसिव थाट्स आर ऑलरेडी देयर। तो ये ऑर्थोडॉक्स माशरा के तौर पर पेश किया गया है सोसाइटी को, याद रखें ट्रेडिशनल एंड ऑर्थोडॉक्स सोसाइटी, तो यहाँ प्रोग्रेशन जो है, थिंकिंग प्रोग्रेशन जो है, उसके भी कहीं कहीं हिंट्स आपको मिलेंगे इन दी स्टोरीज। द नरेटर इन मैनी केसेज इज द माउथ पीस फॉर द प्रोग्रेस, बट द स्टोरीज देमसेल्व्स आर पॉपुलेटेड बाई द मैन एंड वीमेन हु हैव प्लेसिडली एक्सेप्टेड देयर प्लेस इन द सोसाइटी एंड देयर ड्यूटीज एंड रोल्स असाइंड बाई द फैमिली। ताहिरा नकवी सिलेक्ट्स द प्लॉट दैट हैज़ प्रॉपर बिगनिंग, मिडल एंड एंड। ये हम पहले ही इस पर बात कर चुके हैं बेटे कि ताहिरा नकवी की कहानियों में ये हमें बहरहाल ये चीज़ मिलती है, मुख्तसर कहानियाँ हैं, बहुत मुख्तसर, जैसे कि एक शॉर्ट स्टोरी को होना चाहिए, फॉर्मेट दुरुस्त है, बिगनिंग अच्छी है, मिडल अच्छा है, एंड अच्छा है, और वो कुछ नहीं है जिसे हम कहते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डनरी हैपनिंग्स समथिंग लाइक दैट। बहुत मामूली सी घरेलू किस्म के वाकयात होते हैं, कहीं कोई शादी ब्याह का मामला है या कोई इसी तरह के और फैमिली रिलेशनशिप्स का मामला है। अमूमन जो है वो इसकी कहानियाँ जो है वो ज़्यादातर जो है वो शादी वादी के मामलात के गिर्द ही घूमती हैं, तो इसलिए अच्छी नेट की हुई कहानियाँ हमें मिलती हैं, वेल नेट स्टोरीज़। लेकिन जो करदार हैं वो अपनी अपनी जगह जो है वो अपने रोल प्ले करते हुए हमें मिलते हैं, जो सोसाइटी ने उनको असाइन किए हुए हैं अलॉटेड रोल्स, विद हिंट्स ऑफ सम काइंड ऑफ प्रोग्रेसिविज्म इन सम करेक्टर्स, स्पेशली इन वीमेन करेक्टर्स। ये एज पाकिस्तानी सोसाइटी हैज़ बिन डिपिक्टेड एज अ ट्रेडिशनल एंड ऑर्थोडॉक्स सोसाइटी विद हैविंग फिक्स्ड अलॉटेड रोल्स, नोबडी कैन डिनाई द रूल्स ऑफ द बिजनेस इन फैमिली, बट हेयर एंड देयर यू विल फील द वॉइसेज ऑफ वीमेन बीइंग हर्ड ट्राइंग टू गेट आउट ऑफ द शैकल्स ऑफ दीज बाउंड्रीज ऑफ फैमिली लाइफ एंड द कल्चरल बाउंडेजेस। तो ये मेल डोमिनेंट सोसाइटी के तौर पर पेश किया है उसने हमारे ये पुरसकून दौर की बातें हैं, वो दौर जब एवरीथिंग वाज सेटल्ड, 50-60 की दहाई के ये हैं, खुसूसन देखें सदर अयूब के ज़माने को ज़्यादा इसने अपनी कहानियों का फोकस रखा है, तो वो दौर जो है वो आपको पता है इंतहाई पुरसकून किस्म का दौर था, सवाए जब हम अपने 60s के एंड की तरफ आए हैं तो फिर एक टुमल्चुअस किस्म का दौर पाकिस्तान को फेस करना पड़ा, जिसमें जंगें भी हुई, मुल्क भी दो लख्त हुआ, तो माशरा जो है वो टूट फूट का शिकार हुआ,
पहले जो हैं वो अगरचे पॉलिटिकल तो बड़ी वो हैं, हमारी तारीख बड़ी क्रिपल्ड है, लेकिन वो जो समाजी ज़िंदगी है शुरू की वो खासी पुरसकून पीसफुल सेटल्ड लाइफ है। तो उसको आप इसकी कहानियों में वो वाला पाकिस्तान जो है वो आपको दिखाई देगा और अजीब भी लगेगा अगर हम उसे आज के दौर से कंपेयर करेंगे तो। डियर स्टूडेंट्स, द सेकेंड थिंग दैट स्ट्राइक्स अस एज रीडर्स एंड क्रिटिक्स आर द करेक्टर्स, द डिपिक्शन ऑफ द करेक्टर्स, दे आर फ्रॉम द एक्चुअल लाइफ, द रियल लाइफ एक्सपीरियंस। Characters that she selects are the reflection of Pakistani society and their thinking process of the nation and the culture. She didn't choose the setting of any other country but of Pakistan. This is also very important that she focuses on Pakistani society solely. She portrays Pakistani traditions, culture and its norms. Tahira Naqvi has tried to express the true realistic picture of Pakistani values and customs. These collections of stories deal with the themes of nostalgia, matchmaking, politics, matrimonial relations, love, feminism, and typical social behavior. Ether of Roses provides a real and accurate portrait of Pakistani tradition, culture, and language, you may say. तो बेटे ये एक इसे कहा जाता है कि actual picture जो है society की वो उसने अपने किरदारों के ज़रिए से हम तक जो है वो रीडर्स तक कन्वे करने की कोशिश की है। तो ये इसके नरेटिव स्टाइल की और इसके ओवरऑल एज ए राइटर जो है वो एक खूबी जो हमें स्ट्राइक करती है वो हमें इस शक्ल में नज़र आती है। डियर स्टूडेंट्स, देन अनदर थिंग दैट स्ट्राइक्स अस एज रीडर्स एंड क्रिटिक्स इज द डिपिक्शन ऑफ डे टू डे नॉर्मल लाइफ। देर इज नो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी इवेंट और हैपनिंग एनीवेयर। The stories are like the lyrical prose. There are no major upheavals in the lives of the characters. Normal lives are depicted. No situations where a crucial, life-altering or life-threatening decision is to be made. The characters are full of free spirit but have consciously accepted their allotted roles. The characters stay within their socially acceptable and accepted sphere of life. The wife in the notebook comes close to making such a decision. Another woman character faced with the injustice simply has no energy left to fight back, rather in this story. The stories touch many aspects of the educated urban middle class life of Pakistan. Many of the characters are teachers and doctors. Aur is tarah ke alfaz aapko kafi milenge. The stories are a mirror to the life as it existed and may still exist in some parts of Pakistan, although Pakistan has changed a lot. And after this tabdili government, it has changed upside down indeed. The culture, the traditions and everything has gone to dogs. The real picture of Pakistani society now looks like a dream gone away, flown away rather. My dear students, another powerful ingredient of her writing style and her writings is the energetic and vigorous family life presentation in her stories. The stories are filled with very sensitive and carefully drawn details of the family life. It makes one very nostalgic for those long, fun-filled summer vacations, family visits with cousins, uncles, aunts, and grandparents, picnics and weddings and such things. Stories like Love in an Election Year, A Peephole Romance, and A Woman of No Consequence deal with the arranged marriages and the reactions of young girls to three very different faces of the arranged marriages. The last one is a serious tale of the unrelenting desire for sons in the society. No consequence wali kahani jo hai, with disastrous consequences of this desire in family life.
तो बेटे बहुत एनर्जेटिक फैमिली लाइफ के वो मनाजर, जब क्लोज इंटीमेसी हुआ करती थी। चले सिर्फ एक मिसाल, ज़्यादा नहीं, जो अभी मुझे ताज़ा ताज़ा याद है, जिसकी इम्प्रिंट्स आपको कल्चर में मिलते थे। जब बेटे कहीं कोई शादी होती थी ना, तो जो चाचियाँ मामियाँ फूफियाँ होती थी ना, उनको पहले ही जो ना 6-6 महीने पहले ही बुला लेते थे। और वो साल साल 6-6 महीने जो थी ना, वो अपनी पूरी पूरी फैमिली के साथ जो है वो घर आके बैठ जाती थी। और ये बड़ा इंजॉयबल एक एटमॉस्फेयर हुआ करता था। एक शादी है फैमिली में, और उस शादी पर ये करीबी रिश्ते जो हैं, चाचियाँ मामियाँ फूफियाँ ताइयाँ, ये सब जो थी ना, अपने बच्चों को लेके बच्चियों को लेके एक घर में जमा हो जाते थे। और बस वहाँ फिर वो 6-6 महीने साल साल जो है वो हंगामा मचता था। तो बड़ी क्लोज इंटीमेसी होती थी, ज़बरदस्त किस्म की लाइफ होती थी। लोग असल में एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक हुआ करते थे। आज तो भाई भाई से दूर है, बच्चे माँ बाप से दूर हैं, तो ये मोबाइल के साथ साथ आपके इंटरनेट साहब, अब आपको पाकिस्तानी माशरे की शक्ल बदली हुई नज़र आएगी। शादी होती तो है, बड़ी धूम धड़के होते हैं, और वो बड़ी लाइटनिंग, और 6-7 दिन जो है वो हंगामा तो होता है, लेकिन ऑल इज़ जस्ट रिमूव्ड फ्रॉम रियलिटी। लोग मसनूई तौर पर शरीक होते हैं, लबास पहले के मुकाबले में खूबसूरत हो गए हैं, शक्लें खूबसूरत हो गई हैं, लेकिन वो जो इंटीमेसी थी ताल्लुकात की, वो जो मजबूती थी आपस के रिश्तों की, वो कहीं गुम हो गई है। तो वो जो पिक्चर है ना, ये वाली विगरस एनर्जेटिक फैमिली लाइफ की, ताहरा नकवी जाना उसको पेश करती हैं। तो और बहुत सी मिसालें हैं भाई इस कल्चर की। मैं तो चूँकि पुराने कल्चर का एक वो हूँ, वो हिस्सा, तो मेरे तो दिलो दिमाग में वो पुराना कल्चर की बहुत सी खूबसूरत यादें जो हैं वो हैं, जब मौजूदा नस्ल के साथ आप असल में शेयर करते हुए डर लगता है। ये कहते हैं कि पता नहीं आप किस ज़मीन की बातें कर रहे हैं, यहाँ तो हमें ऐसा कुछ दिखता नहीं है। अब तो ज़ाहिर है भाई, अब दुनिया बदल गई है, लेकिन अभी भी कुछ कदरें जो हैं देखें कहीं मौजूद हैं। जैसे भाई फैमिली के सरबराह जो थे, उनका बहुत एहतराम किया जाता था। पुराने वक्तों में भी एक दादा या दादी होते थे, तो वो सारा ख़ानदान जो था वो उनके अहकाम को गायबाना तौर पर भी ऐसे जो है ना वो कबूल करता था। तो अब भी है काफ़ी सारे घरों में बड़ों का अदब एहतराम मलूज रखा जाता है, उनके अहकाम पर अमल किया जाता है। यही जो है ना ताहिरा नकवी ने अपनी अक्सर कहानियों में आपको दिखाई देगा। बहुत से आपको दादा दादी के किरदार मिलेंगे जो सिर्फ बाज़ कहानियों में बिल्कुल ज़ुबानी ही हैं, एज करेक्टर सामने नहीं आते हैं, सिर्फ नाम के तौर पर इस्तेमाल किए गए हैं, लेकिन उनके अहकाम जो हैं वो बड़े तस्लीम किए जाते हैं। बहर ये कल्चरल ट्रेट्स होती हैं, इसे जो है वो कल्चरल ट्रेट या इंग्रेडिएंट्स ऑफ योर कल्चर एंड सिविलाइजेशन कहा जाता है, कौमें इनसे बनती हैं। डियर स्टूडेंट्स, अनदर क्वालिटी दैट attracts us is the tinge of political leaders and coloring the stories of some political events, but only the mention has been made, no involvement of the characters in practical politics of the country has been shown anywhere. ye ek do jo hai wo आपके लिए एक वो इलेक्शन ईयर वाली कहानी में से एक दो जो है वो ये रेफरेंस के तौर पर अच्छा रेफरेंस है। ये इट वाज़ ए फेस एंड बॉडी दैट सीम टू बी रेविज्ड बाय टाइम बाय मैरिज बाय चिल्ड्रन, ये बेनज़ीर भुट्टो के बारे में एक किरदार कह रहा है। माय गॉड व्हाट हैड हैपेंड बाजी सुगरा ऑफ द लाव इन एन इलेक्शन ईयर सेज टू शबो, ये इसकी कज़न है, हर कज़न एंड द नरेटर ऑफ द स्टोरी, और ये स्टोरी बयान भी इसके नुक्ता नज़र से हो रही है। तो उसमें एक मेन जो करैक्टर है वो बड़ा भरपूर करैक्टर दिखाया गया है बाजी सुगरा का, वो जो है वो बेनज़ीर के बारे में जो है वो आखिर में
ये कहानी का लास्ट सेंटेंस है तो उसको बयान कर रही है लव इन एन इलेक्शन ईयर के अंदर कि इसका चेहरा तो देखो बेनज़ीर का, ये जैसे नज़र आती है और जिसम इसका जिसे तबाह कर दिया है वक्त ने, शादी ने और बच्चों ने, वरना ये लीडर बहुत थी। माय गॉड व्हाट हैड हैपेंड, वेल शबो शी वांट्स टू मच, ये खातून बहुत कुछ चाहती है। यू कैन आइदर बी ए गुड वाइफ और अ गुड लीडर, आप या तो अच्छी बीवी बन जाएं या एक अच्छी लीडर बन जाएं, एंड शी वांट्स टू बी ऑल थ्री, अच्छी माम बनना चाहती है, अच्छी बीवी बनना चाहती है, लेकिन वो सारा काम जो है ना वो इकट्ठे ही करना चाहती है, लीडर भी बनना चाहती है। ये हेयर शी इन क्वेश्चन इज बेनज़ीर भुट्टो, श्योरली ऑन द सरफेस द स्टेटमेंट लुक्स एंटी फेमिनिस्ट, ये ऊपर से लगेगा कि ये फेमिनिज्म के खिलाफ है, बट बाजी सुगरा इज ए रियलिस्ट, ए वोमैन ऑफ द वर्ल्ड एंड ए क्यूरेबल रोमांटिक रादर। आखिर में ये किरदार बड़ा दिलचस्प, इस कहानी को हम इंशाल्लाह डिटेल में डिस्कस भी करेंगे, ये इम्तहानी भी है अलाव इन एन इलेक्शन ईयर, वहाँ आप इसके बारे में जानेंगे ये रोमांटिक क्यूरेबल रोमांटिक्स क्या है। आखिर में ना ये इसको अपनी शादी से कॉम्प्रोमाइज़ कर लेती है, पहले इख्तलाफ राय करती है, ज़ाहरी नहीं खुफिया खुफिया। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ हैज़ आल्सो बिन मेंशनड हियर एंड देयर, अयूब खान और हमारी जो मादरे मिल्लत हैं फातिमा जना, उनके दरमियान जो वो रेफरेंडम हुआ था सदारती इलेक्शन, उसका जिक्र है बड़ी तफसील के साथ, और भी चंद एक पॉलिटिकल छोटे छोटे वाक़यात के हिंट्स मौजूद हैं, बट नो इन्वॉल्वमेंट ऑफ द करेक्टर्स ऑफ द स्टोरीज इन एक्चुअल और प्रैक्टिकल पॉलिटिकल इवेंट्स हैज़ बिन गिवन इन एनी ऑफ आर स्टोरीज। तो बहरहाल मेंशन ज़रूर है थोड़ा सा रंग अमेजी करने के लिए, या बैकग्राउंड में पॉलिटिकल इवेंट्स रखे गए हैं। डियर स्टूडेंट्स, देन अनदर क्वालिटी दैट इज़ वेरी प्रोमिनेंट इन हर राइटिंग्स इज दैट हर मेल करेक्टर्स आर नॉट फुली बिन एक्सप्लॉयटेड एज मेजर करेक्टर्स, हर वी फीमेल करेक्टर्स आर मेजर करेक्टर्स, ओनली टू थ्री स्टोरीज हैव गॉट प्रोमिनेंट मेल करेक्टर्स और प्रोटागोनिस्ट इन द स्टोरीज, अदरवाइज ऑल अदर स्टोरीज आर फ्रॉम वुमेन और फीमेल पॉइंट ऑफ व्यू। द टाइटल स्टोरी इतर ऑफ रोजेज एंड अनदर स्टोरी कॉल्ड ए मैन ऑफ इंटीग्रिटी हैव द मेल प्रोटागोनिस्ट हु आर ड्रॉन इन टू द मिस्टीक ऑफ द वीमेन आउटसाइड ऑफ देयर मैरिजेज, पोर्ट्रेट्स ऑफ दिस मैन आर डन विद ए सेंसिटिव एंड अ पोएटिक बेंट, दैट इज अ लिरिकल प्रोज, दैट इज टू से द अकाउंट ऑफ द स्लोली अनफोल्डिंग टेम्पटेशन इज वेरी सिडक्टिव, ऑल द टू स्टोरीज एंड ऑन वेरी डिफरेंट नोट्स द मैन कम ऑफ लुकिंग एज सेंसिटिव सोल्स गुड हजबेंड्स एंड गुड फादर्स एट लास्ट। तो ये पहला है, इसमें वो स्कूल टीचर जो हैं जिसको आपने पढ़ लिया है माशाल्लाह टेक्स्ट को इतर ऑफ रोजेज, वो उसमें आखिरकार वो फिर अच्छा शौहर भी बन जाता है, कपड़े लेकर आता है, वो चीज़ें लेकर आता है अपनी बीवी के लिए, फिर दोबारा से जो है रिजरेक्ट करता है एज ए फादर, अपने बच्चों के लिए फल फ्रूट भी लाना शुरू करता है, चीज़ें वगैरह वगैरह घर घरेलू इस्तेमाल के, पहले के थोड़े अरसे के लिए दरमियान में ख्वाबों की दुनिया में जाता है, फिर वापस रियलिटी की दुनिया की तरफ लौट आता है। डियर स्टूडेंट्स, द राइटर प्रेजेंट्स डोमेस्टिसिटी एंड पॉलिटिक्स एंड द इनर थिंकिंग्स ऑफ हर फीमेल करेक्टर्स इंटरटॉइंड एंड इंटरमिंगल्ड इन हर स्टोरीज हेयर एंड देयर, ए वेरी शॉर्ट असेसमेंट ऑफ टू थ्री स्टोरीज इज प्रेजेंटेड हियर। द नोटबुक इज द स्टोरी ऑफ ए ब्राइड लॉक्ड इन एन अब्यूजिव मैरिज फॉर हर, शी ग्रेजुअली बिकम्स अवेयर ऑफ हर ओन क्रिएटिविटी अमंगस्ट हर एम्ब्रॉयल्ड डोमेस्टिसिटी, आयरनिकली इट रिलीज हर फ्रॉम द ऑप्रेसिव टाइज दैट बाइंड हर। न्यू बिगिनिंग्स अनदर स्टोरी इज अ स्टोरी अबाउट द एम्प्टी नेस्टर्स, ऑल्दो मैनी ऑफ द स्टोरीज सच एज लव इन एन इलेक्शन ईयर एंड अटोनमेंट टच ऑन द सोशियो पोलिटिकल इशूज इन द लाइटर वेन, हिस्ट्री लेसन्स इज द ओनली वन दैट डील्स विद द पॉलिटिक्स हैड ऑन।
एक कहानी ऐसी है जिसमें सियासी जो है वो गुफ्तगू ही सिर्फ दी गई है, देखिए प्रैक्टिकल वहाँ भी नहीं है। तो ये हिस्ट्री लेसन एक कहानी का है, नाम अगले हिस्से में हम इस पर नज़र दौड़ाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, द स्टोरी ये जिसका भी हमने नाम देखा है हिस्ट्री लेसन्स, इसकी सेटिंग जो है वो दिलचस्प है शुरू ही से। तो इसमें कुछ पॉलिटिकल कंसर्न्स का जिक्र किया है राइटर ने, साथ साथ में फेमिनिज्म को भी टच किया है। बिल्कुल शुरू में मंजर ये है कि कुछ मुजरम है, इन्हें कोड़े लगाए जाने हैं, तो मैदान सजा हुआ है, तो सेंट्रल जेल के सामने ये उसके अंदर ही से एक जो है वो फेमिनिस्ट एक एक्टिविस्ट जो हैं उन्हें भी जो है वो मौका मिल जाता है अपने जो है वो शो ऑफ करने का। इसके अलावा ये कहानी बेटे बुनियादी तौर पर दो अफराद या दो टीचर्स के दरमियान जो है वो एक डिबेट की शक्ल में है, बाकी इसमें अमली पॉलिटिक्स शामिल नहीं है, बस सिर्फ पॉलिटिक्स पर बातचीत, इसके दो मुख्तलिफ नुक्ताए नज़र जो हैं पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स को बस डिबेट किया गया है, नथिंग एल्स। ए फ्लॉगिंग ऑफ थ्री टीन एज कन्विक्ट्स इज सेट टू टेक प्लेस ऑन द मैदान इन फ्रंट ऑफ द सेंट्रल जेल। द इवेंट्स ऑफ द डे अनफोल्ड थ्रू द आईज ऑफ ए स्कूल टीचर। एक स्कूल टीचर जो है ना वो ये सारे वाक़यात बयान करता है। ए ग्रुप ऑफ वीमेन होपिंग टू टेक एडवांटेज ऑफ द एंटीसिपेटेड क्राउड्स इज गैदर्ड नियर द मैदान टू प्रोटेस्ट द शरीयत लॉ। ताज़ा ये शरीयत लॉ नाफज हुआ है ज़िया साहब के दौर में, तो कुछ खवातीन ये देखे फेमिनिज्म की टच है वो भी इस मौके से फ़ायदा उठाती हैं और अपने बैनर शैनर उठा के वहाँ आ जाती हैं इस शरीयत लॉ के खिलाफ एहतजाज के लिए। द डायलॉग बिटवीन द लिबरल थिंकिंग यूथफुल टीचर एंड द कंजर्वेटिव साइंस टीचर क्लियरली ब्रिंग्स द टू अपोजिंग पॉइंट्स ऑफ व्यू इन फोकस ऑन पॉलिटिक्स रादर। तो वहाँ दो साजदा जो है ना आपस में इस मैदान में खड़े हैं लोगों के दरमियान और आपस में जो है वो बस गुफ्तगू कर रहे हैं, यही कहानी वो इसी तरह से उनकी गुफ्तगू पर ही ख़त्म हो जाती है। देन देयर इज ए मेंशन ऑफ सम अदर स्टोरीज, जैसे कि बड़े चंद और कहानियां हैं जिनमें कुछ खराबियां माशरे की जो हैं उन्हें डिपिक्ट किया गया है, ख़ास तौर पर हिपोक्रेसी को। देखिए शैडोज एंड मास्टर आर द टू ऑफ द वीकर स्टोरीज। लार्गेसे इज ए स्टोरी ऑफ एन एलिंग ग्रैंड फादर। ए मैटर ऑफ टूगेदरनेस इज ए टेल ऑफ हाइपोक्रेसी ऑफ द रिलीजियस सोसाइटी। द वोमेन हु वैल्यूड हर रिलीजन इन लाइफ इज चीटेड ऑफ हर फेथ इन हर डेथ ड्यू टू दिस हाइपोक्रेसी। द स्टोरी प्रेजेंट्स ए शार्प बट म्यूटेड कमेंट्री ऑन द रिलीजियस फेनेटिसिज्म। मोहतात रहकर तबसरा करती है नकवी, ओपनली दिल तो करता है कि फेमिनिस्ट के तौर पर मज़हब को बुरा भला कहा जाए। ये फेमिनिस्ट जो है ना ये आपको पता है सबसे पहला टारगेट ये मज़हब को ही करते हैं कि मज़हब ने ये पाबंदियाँ लगा रखी हैं वो लगा रखी हैं, हम तो मादर पिदर आज़ाद पैदा हुए हैं। ये वो वाली फेमिनिज्म बहरहाल नहीं है जो आपको 50 और 60 की दहाई में अमेरिकन लिटरेचर में नज़र आती है या 70 की दहाई में अपने रूज पर पहुंची हुई नज़र आती है। ये ज़रा इसे आप कह सकते हैं कि दिस इज़ वॉइस ऑफ वीमेन बट नॉट टोटली इम्ब्यूड इन द अमेरिकन स्पिरिट ऑफ फेमिनिज्म। वो वहाँ तो बेटे वो मादर पिदर आज़ादी की तहरीक बन गई थी, वो फेमिनिज्म की अच्छी तहरीक थी शुरू में, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया उसमें मफाद परस्त टोला जिसे हम कहते हैं वो हर जगह आ जाता है, तो मूवमेंट्स में घुस आता है। तो इसमें भी ये चूँकि इसको बड़ी तेज़ी से फ़रोग मिला था फेमिनिज़म की तहरीक को 50 से 70 के दहाई के दरमियान अमेरिका में और दीगर मुल्कों में, खसूसन अमेरिका में ज़्यादा, तो राइटर्स जो हैं वो पोइट्स ख़ास तौर पर उन्होंने इसको बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया। लेकिन अब तो बेटे इसमें जो है ना इतनी इसकी शाखें निकल आई हैं, सॉरी टू से ये आपका सवाल भी है कि इम्तहानी, अब तो बेटे इसका सही शक्ल को पहचानना ये फेमिनिज्म की बड़ा मुश्किल काम हो गया है मौजूदा दौर में। इसमें आपको पता है अब ये पाकिस्तान में भी वो ये जो सालाना वो हम नहीं देखते हैं सड़कों पर वो मादरत के साथ वो जो खवातीन वो सड़कों पर अजीब व गरीब प्ले कार्ड लेकर खड़ी होती हैं उसे भी
खुदा न खास्ता फेमिनिज्म कहा जाता है। तो इस तरह की ब्रांचेज भी अब हैं इसमें फेमिनिज्म में दैट आर नॉट ट्रूली द वॉइस ऑफ वीमेन एट ऑल। पढ़े लिखे लोग जो हैं वो हदूदों के युद्ध का ध्यान रखा करते हैं, भाई ये याद रखने की बात है, कभी हदूदों के युद्ध से बाहर नहीं जाते हैं। क्यों? उन्हें पता होता है कि ये हदूदों के युद्ध जो हैं दे आर फॉर द गुड ऑफ सोसाइटी एंड फॉर द गुड ऑफ देम सेल्व्स। तो वो माशरे को कभी इस तरह से उखाड़ पछाड़ इसमें पसंद नहीं करेंगे, खा वो फेमिनिस्ट हों या कोई और तहरीकें हों। तो हमें चूँकि इसके अंदर ही रहना है, इस बॉन्ड के अंदर, तो ये बेटे इनका टारगेट भरल ये ताहिरा नकवी भरल मोहतात लहजे में जब वो तनकीद भी करती है ना कहीं किसी जुमले में बेटे रिलीजन पर या पॉलिटिक्स पर या स्ट्रक्चर ऑफ सोसाइटी पर, तो बहुत धीरज के साथ समझदारी से, ऐसा नहीं है कि वो क्रूअल किस्म का कोई कमेंट पास करके आगे चले जाएं। एक स्वीट राइटर यू में से बैलेंस्ड राइटिंग बैलेंस्ड नुक्ता नज़र के साथ आगे बढ़ती हैं। डियर स्टूडेंट्स, सम ऑफ द सिमिलीज हैव बीन सिलेक्टेड हियर फॉर योर एग्जामिनेशन कोटेशंस फ्रॉम डिफरेंट स्टोरीज, ट्राई टू रीड देम एंड लर्न देम। ओनली वन एग्जाम्पल फ्रॉम अ स्टोरी हैज बीन गिवन हियर फॉर द यूज ऑफ मेटाफर। डियर स्टूडेंट्स, ताहिरा नकवीज अनदर फीचर ऑफ राइटिंग इज द यूज ऑफ कल्चरल वोकैबुलरी। शी यूजेज बुरकाज, शलवार्स, पराथाज एंड मैनी अदर वर्ड्स फ्राम आवर कल्चरल हेरिटेज एंड दे आर वेरी मच सूटेड टू द ओकेजन एंड डोंट लुक एब्जर्ड और अनसूटेड टू द ओकेजन। नरेशन में कहीं बेटे वो रुकावट पैदा नहीं करते हैं, जो गैर मुल्की पढ़ने वाले भी हैं वो भी उनको आसानी से जो है वो ग्रिप में ले सकते हैं, क्योंकि उनका कंटेक्स्ट बड़ा आसानी से उसने समझाया हुआ है मुख्तलिफ लफ्ज़ों का। जैसे अगर वो किसी लिबास को पाकिस्तानी अल्फाज के साथ जैसे शलवार कमीज़ को पेश करती हैं तो वो उसका आगे पीछे जो बैकग्राउंड होता है ना जुमलों का वो इतना अच्छा रखती हैं कि वो समझ आ जाती है फॉरनर्स को भी कि ये किसी लिबास का जिक्र हो रहा है। ये इसी तरह अगर वो किसी और कल्चरल वोकैब का यूज़ करती हैं तो इट इज़ सूटेड टू द ओकेजन, सूटेड टू द कंटेक्स्ट ऑफ द स्टोरी। श्योरली माई डियर स्टूडेंट्स, यू विल फाइंड वेरी कलरफुल इमेजरी यूज बाई दिस फेमिनिन राइटर, फीमेल राइटर। तो बेटे ये अच्छी फैंसी और इमेजिनेशन का इस्तेमाल किया है इन्होंने, और बहुत सी फ्रेजेज़ आपको मिलेंगी जो यहाँ इनकी ये कलरफुल इमेजरी को जो है वो एलैबोरेट करती हैं। बहुत सी इसकी बहुत सी कहानियों में बेशुमार आपको कलरफुल इमेजरी इसकी नरेशन में दिखाई देगी। एज अ कॉमन डिवाइस फॉर राइटिंग फिक्शन आयरनी शी आल्सो एक्सप्लॉइट्स इट बट नॉट फ्रीक्वेंटली और फॉरवेंटली। यू विल फाइंड इट स्कैटर्ड हम देयर हेयर एंड देयर इन शेप ऑफ स्मॉल कमेंट्स। आयरनी हैज़ बिन यूज स्पेरिंगली यू मे से। देन अनदर क्वालिटी इज जस्ट लाइक फीमेल राइटर्स इज द मैंशन ऑफ फूड आइटम्स इन हर स्टोरीज हेयर एंड देयर। डियर स्टूडेंट्स, वी कम टू द क्लोज and conclusion of our question, that is the critical overview of the writer as a narrative writer. बेटे अभी हमने इस सवाल पर बात की है तो ये एक और सवाल से असल में इंटरलिंक्ड है, इसलिए मैंने कंक्लूजन यहाँ वो डिलीट कर दिया है। इंशाल्लाह अगले सवाल के साथ हम इसको अटैच करके कंक्लूड करेंगे। अभी ये गोया ये नहीं बातचीत आप कह लें, ये हल्के पुल्के से सवाल हैं बेटे, इनमें से मेन हिंट्स निकाल लें जो आपको इम्तहानी तौर पर फ़ायदा दे सकते हैं। मैंने तो इसे इल्मी तौर पर वैसे का वैसे ही रहने दिया है, कुछ चीज़ें अपनी तरफ से इजाफा की हैं, तो आप ज़रा इसको थोड़ा शॉर्टन कर लीजिएगा आपको, ताकि इम्तहान में जो है वो इससे मदद मिले। अभी हमें ये दो कहानियों का बहुत तनकीदी जायज़ा लेना है, ज़रा तवील सवाल हैं लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि उनको भी मुख्तसर अंदाज में जो है वो आगे बढ़ाया जा सके। Thank you very much for participating in today's session.
See you soon in the next session. Till then, it is Allah Hafiz and goodbye.